वेलकम टू आरके फार्मेसी। आज हम बात कर रहे हैं हनी टू सिरप की, एक नेचुरल कॉफ रिलीविंग सिरप। इसमें हनी, तुलसी, अदुलसा और मुलेठी जैसे हर्बल इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो गले को सूदे करके ड्राई और माइल्ड वेट कॉफ में फास्ट रिलीफ देते हैं। एडल्ट्स का 2 टी स्पून दिन में 2 से 3 बार, और बच्चों का हाफ से 1 टीस्पून डॉक्टर की सलाह से। हनी टीज थ्रोट इरिटेशन और सीजनल कॉफ में नेचुरल और सेफ रिलीफ।